गाइस, सब्सक्राइब करो स्टबर्न कैट को रेड बटन पे क्लिक करके एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर नोटिफिकेशन एंड मेक श्योर यू गिव दिस वीडियो अ बिग थम्स अप। जाने जाना ढूंढे तुझे दी सजन रेडियो बजाइयो बजाइयो। भाई क्या मस्त डांस करता है। नाइस सीन है। ओ भाई क्या मस्त फाइट करता है भाई। Oh, so cute. भाई क्या रोमांस करता है भाई। भाई क्या पप्पी करता है भाई। मूवी ठीक ठाक थी। फॉर मी इट वाज एन एवरेज मूवी। ये मतलब टाइम पास थी। भाई की जो मूवी थी ना वो क्या मस्त मूवी थी। एकदम बोले तो मार एकदम रैप्चिक मूवी किया भाई ने। और जो भाई ने वो जो एक्शन सीन किया ना भाई गॉड कत्लेआम सीन एकदम कत्लेआम। मैं तो कहता हूँ भाई को इस मूवी के लिए ना ऑस्कर अवार्ड मिलना चाहिए। ऑस्कर अवार्ड अभी मिलना चाहिए अभी। क्योंकि भाई की जो मूवी है ना ये सारी बाहुबली सारी मूवी के रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। भाई क्या रोमांस करता है भाई। आजकल हंसना नहीं है यार। भाई ने क्या पप्पी दिया भाई। अच्छा सजन